बंधुगण ऋतु परिवर्तन कारण घरे घरे थंडा काश एवं ज्वर भली समस्या देखा मिलुअछि। जदि आपण भी काशी काशी बेदम हो गले एवं जदि आपण को भी थंडा काश भली समस्या होइछि तेबे आज भिडियोटी आपण आज मु आपण को गोटे ट्रेडिशनल काढ़ा बनैबा सिखेबी जार सेवन द्वारा प्रथम दिन आपण को फायदा देखा मिलिबो। जेते भी काश होइथाउ ताहा तुरंत बंद हेबो एवं ता सहित आपण को थंडा भली समस्या मध्य ठीक होई जिवो। सेथिपई भिडियोटी को शेष जाए निहाती देखंतु। किंतु ता पूर्व मुझे आपको कही रखी जब आप चैनल को सब्सक्राइब करना तेज तल थी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर आम चैनल को सब्सक्राइब करनी और पाखे नोटिफिकेशन बेल पर निहाती क्लिक करूँ। याद्वारा आम जो नूतन वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आपने प्रथम पाइपर और आम चैनल माध्यम बहु किसी शिक्षण जिनस आपने शिखा पाइबे। बंधुगण प्रथमे मुझे आपको एक ट्रेडिशनल इंडियन ड्रिंक बनैबा शिखेबी जहाँ को आम काढ़ा कही था। एथिपाई प्रथमे आप एक पात्र गैस रे बसातु एवं से 1.5 कप पानी नियंतु। एबे एथिपाई आपण को प्रथम सामग्री आवश्यकता पड़िबो ताहाटे तुलसी पत्र। तुलसी पत्र प्रायतः समस्त बाड़ी बहुत सहजरे मिल जाए। एथिपाई आपण सुखिला तुलसी पत्रर प्रयोग करि परिबे बा आपणको पाखरे जदि कंचा तुलसी पत्र अछि तेबे ताहार मध्ये एथिरे प्रयोग करि परिबे। 7 रु 8टी किंबा 8 रु 10टी तुलसी पत्र आपण थरक पई प्रयोग करंतु। एबे बंधुगण आपण को एथिपाई द्वितीय सामग्री आवश्यकता पड़िबो ताहाटे अदा। अधा इंच लंबर गोटे अदा नियंतु एवं ताहाको ग्रेट करी एथिरे पकई दियंतु बा आधा चामच ग्रेटेड अदार आपण एथिरे प्रयोग करंतु। एबे बंधुगण आपण को एथिपाई तृतीय सामग्री आवश्यकता पड़िबो ताहाटे दालचीनी गुंड। चिमुटाए दालचीनी गुंड आपण एथिरे पकई दियंतु। तापरे बंधुगण आपण को एथिपाई चतुर्थ सामग्री आवश्यकता पड़िबो ताहाटे गोलमरीच गुंड। चिमुटाए गोलमरीच गुंड आपण एथिरे पकई दियंतु बा 4 रु 5टी गोलमरीच को गुंड करी आपण एथिरे प्रयोग करंतु। एबे बंधुगण आपण एहाकू 8 रु 10 मिनिट पर्यंत भल भाबरे बॉयल करंतु। बंधुगण एही काढ़ा आपणकर इम्यून सिस्टम को बूस्ट करि थाए एवं कफ एंड कोल्ड कारण जो सिम्पटम देखा जाय थाए ताहाकू कम करिया पई एहा सहाय्य करि थाए। बंधुगण एही इंडियन काढ़ा हर्ब्स एंड स्पाइसेस रो बना जाय थाए जहाँ 100% नेचुरल अटे जहाँ आपन स्वास्थ्य पाई बहुत अधिक लाभदायक अटे। तेबे आपण प्रथमे काढ़ा को 8 रु 10 मिनिट पर्यंत भल भाबरे बॉयल कर नियंतु। तापरे आपण गैस बंद कर दियंतु। तापरे आपण एहाकू छाणी नियंतु। आपण एही काढ़ा को चाहेले एमिति ही पी पारिबे। जदि आपण चाहेबे तेबे आपण एथिरे 1 चामच महुर मध्य प्रयोग करि पारिबे। महुर प्रयोग करिवा द्वारा मध्य एथुरु आपण को आहुरी अनेक गुणा फायदा मिलि थाए। कोल्ड एंड कफ रु रिलीफ पाइबा पाई बा थंडा काशरो आराम पाइबा पाई गरम गरम आपण एहाकू दिन रे 2 रु 3 थर निहाती सेवन करंतु। बंधुगण आपण एहार प्रयोग करि देखंतु देखिबा आपण को एथुरु तुरंत फायदा देखिबा को मिलिबो। एहार प्रयोग करि देखंतु देखिबा आपणकर थंडा काश भली समस्या रो आपण को तुरंत आराम मिलिबो। केवल गोटिए दिन एहार सेवन करिबा द्वारा आपणकर थंडा एवं काश भली समस्या संपूर्ण भावे शेष होई जिवो। निहाती थरे आपण एहाकू ट्राई करि देखंतु। द्वितीय रेमेडीटी गार्गल विथ सॉल्ट वाटर। लुण पानी गार्गल करिया पई आपण 1 ग्लास उषुम पानी नियंतु एवं सेतिरे अल्प लुण मिसांतु एवं एही पानी रे आपण गार्गलिंग करंतु। एहाकू गार्गलिंग करिया पई आपण एथरो अल्प पानी पाटी के नियंतु एवं सेतिरे आपण 30 सेकंड पर्यंत गार्गल करंतु एवं तापरे सेही पानी को फेंगी दियंतु। दिन रे अनेक थर आपण लुण पानी रे एही परि भाबे गार्गलिंग करंतु। लुण पानी रे गार्गल करिबा द्वारा सोर थ्रोट सुद होइथाय एवं आपणकर इन्फ्लेमेशन मध्य कम होइथाय। तृतीय रेमेडी अटे ड्रिंक वार्म वाटर विथ लेमन। सेथिपाई आपण 1 ग्लास उषुम पानी नियंतु एवं सेतिरे अल्प लेंबू रस मिसांतु एवं दिन सारा आपण एही परि भाबे लेंबू पानी रो सेवन करंतु। उषुम पानी रे लेंबू मिसई ताहार सेवन करिबा द्वारा आम शरीर रे थिबा टॉक्सिन्स को एहा फ्लश आउट करिथाय। लेंबू आम इम्यून सिस्टम को बूस्ट करिथाय एवं इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस करिबारे सहायता करिथाय। एहा आपणकर कोल्ड एंड कफ भली सिम्पटम्स को दूर करिया पई बहुत अधिक सहायता करिवो। चतुर्थरे फ्रेश एयर नियंतु। जदि आपण को थंडा काश भली समस्या होइछि तेबे आपण जदि एसी किंबा एयर कूलर रे रहिबे तेबे आपणकर एही समस्या आहुरी अधिक परिमाण रे बढ़ी जाय। बंधुगण चेष्टा करंतु एयर कंडीशनर रूम बा ऑफिस रे अधिक समय न रहिबा पई। सेथिपाई अल्प समय बाहर परिवेश रे बुलाबुली करंतु एवं फ्रेश एयर नियंतु। फ्रेश एयर नेबा द्वारा आपणको मूड रिफ्रेश होइथाय एवं आपणकर कंजेशन कम होइथाय। बंधुगण आजिरो एही ट्रेडिशनल टिप्स को फॉलो करंतु एवं एहार प्रयोग द्वारा आपण को थंडा काश भली समस्या रो तुरंत आराम मिलिबो। ते बंधुगण आशा करछि आजिरो एही सुंदर भिडियोटी आपण को निहाती भल लागिथिबो। जदि आजिरो एही भिडियोटी आपण को टिके भल लागिथा त गोटे लाइक करंतु एवं एमिति प्रकार भिडियो देखा पय हम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। ते बंधुगण आज पई एतिकी पुणी देखा हबो नूतन सुंदर अध्याय सह। धन्यवाद।